ब्राजील, पेरू, कोलंबिया, वेनेजुएला, इक्वाडोर, बोलीविया, गुयाना, सूरीनाम और फ्रेंच गयाना। यह वर्षावन पृथ्वी के कुल उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र का लगभग आधा हिस्सा कवर करता है और इसमें अपार जैव विविधता पाई जाती है। अमेजन वर्षावन दुनिया की सबसे समृद्ध जैव विविधता वाला क्षेत्र है। यहाँ लगभग 400 अरब पेड़, 40,000 पौधों की प्रजातियां, 1300 पक्षी प्रजातियां, 3000 मछली प्रजातियां, 430 स्तनपायी प्रजातियां और 2.5 लाख से अधिक कीट प्रजातियां पाई जाती हैं। हार्पी ईगल इस जैव विविधता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है।